आ जाओ भाई दोस्तों। अच्छी वैकेंसीज आई है तो देखते हैं। और अर्जेंट रिक्वायरमेंट फॉर प्लम्बर इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी है। इमीडिएट लीडिंग मेंटेनेंस कंपनी प्लम्बर कम इलेक्ट्रिशियन मेसन साइट सुपरवाइजर के पास यूएई का लाइसेंस होना कंपलसरी है। ईमेल कांटेक्ट नंबर दिया हुआ है, इस पर आपको सीवी ड्रॉप करना है अपनी। और वी नीड पेंटर डेंटर इलेक्ट्रिशियन फॉर आवर कंपनी, इसमें भी ईमेल कांटेक्ट नंबर दिया हुआ है। सैलरी आपको एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको मिलेगी। और इलेक्ट्रिशियन रिक्वायर्ड फॉर कंपनी इन दुबई, एग्जीबिशन कंपनी है। 1500 दिरहम तक सैलरी है। कैरियर एंड माइलस्टोन पे सीवी ड्रॉप करना है आपको। एचवीएसी टेक्नीशियन की वैकेंसी है। 2200 सैलरी प्लस अकोमोडेशन ट्रांसपोर्टेशन कंपनी प्रोवाइड करेंगे। तो पूरी इन्फॉर्मेशन दी है दोस्तों। वीडियो को शेयर करना नहीं भूलना। सभी तक जिनकी कैटेगरी होगी उन तक ये वीडियो पहुंचाओ। शेयर करने में कुछ नहीं जाता है, हो सकता है आपके एक शेयर से किसी की वैकेंसी किसी की जॉब लग जाए, इसमें किसी की कैटेगरी हो। शेयर करने को कुछ भी नहीं जाता है दोस्तों, तो शेयर करना भूलना मत। और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना, ताकि मेरी जो भी आगे नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना दोस्तों। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। शेयर करना भूलो मत।